नारायण नारायण। बोलो पशुपति नाथ की जय हो, इंद्र भगवान की जय हो, इंद्र भगवान की जय हो। देखिए मेरा विनम्र निवेदन है, कब किसकी प्रार्थना स्वीकार हो जाए, इसलिए जो भाई बंधु साइड में खड़े हैं वो भी हमारे साथ में कीर्तन करें। श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम